भाई चेक करो, गाड़ी है मारुति की डिजायर। टाइम पर ब्रेक की सर्विस ना कराने का नतीजा आपको दिखाता हूँ भाई। ये देखो गाड़ी के डिस्क पैड आप चेक कर सकते हैं कितनी बुरी कंडीशन में घिस चुकी हैं। और इन डिस्क पैड की वजह से गाड़ी के जो डिस्क रूटर हैं वो भी पूरी तरह से ख़राब हो चुके हैं। ये देखो सामने, अब इनको भी चेंज करना पड़ेगा, नए गाड़ी में डालने पड़ेंगे। बिल्कुल पतले पड़ गए हैं ये, इनको हम ख़राब भी नहीं करा सकते भाई, पूरा चेंज ही करना पड़ेगा, सारा नया डालेंगे गाड़ी के अंदर। अभी आपको दिखाते हैं नए जो डिस्क रूटर हम गाड़ी में डालने वाले हैं। सामने आप चेक करो, ये देखो, इसको चेक करो और जो पुराना डिस्क रूटर है उसको चेक करो भाई, कितना डिफरेंस आपको दोनों में दिखाई देगा। ये देखो, इसको देखो और यहाँ पे इसको चेक करो।